सो ये है मेरा करंट कीबोर्ड। सीरियसली अभी जस्ट मैंने अपने डेस्क से उठाया। ये प्रो डॉट का बिल्कुल ही बेसिक कीबोर्ड है एंड पूरा डस्ट से भरा हुआ और ये बहुत ही गंदा हो चुका है। दैट इज़ सो ग्रोस कि मैं आई डोंट नो व्हाई आई एम यूजिंग दिस टिल नाउ। और ये इतना गंदा है। दैट एंड्स नाउ, इट गोज अवे। नाउ आई हैव गॉट, ये है रेजर का फ्लैगशिप, वन ऑफ द फ्लैगशिप तो नहीं कह सकते बट वन ऑफ द फ्लैगशिप मैकेनिकल कीबोर्ड। यू कैन सी ये पार्सल जो है IMD कंप्यूटर से। सो ये कीबोर्ड जो है आई कैनॉट से एनीथिंग लाइक लेस देन इमेजिनरी, क्योंकि ये कीबोर्ड जो है आई यूज टू ड्रीम अबाउट दिस कीबोर्ड कि ये कीबोर्ड इतना मतलब मेरा फेवरेट कीबोर्ड था दैट आई यूज टू ड्रीम कि किसी दिन मैं क्या इस कीबोर्ड को ओन कर पाऊँगा। एंड फाइनली द डे हैज़ कम। टू गिव यू अ पर्सपेक्टिव, रेजर का बहुत बड़ा फ़ैन बॉय हूँ मैं। आई ऑलरेडी ओन दिस रेजर के क्रैकन प्रो V2 जो मैंने 2019 में बाई किए थे एंड आई लव देम। अगर आपने मेरी कोई भी वीडियो देखी होगी आपको पता है कि हाउ मच आई लव देम। बट रेजर जो है इसके ईयर कप्स जो हैं वो प्रोवाइड नहीं करता है रिप्लेसमेंट एंड एज यू कैन सी ये जो है बिल्कुल ही डेड हो चुके हैं। सो डेफिनेटली अभी तक हेडफोन में कोई ख़राबी नहीं है। द ब्रेडेड केबल इज़ अमेजिंग, सब कुछ बहुत बढ़िया है। द माइक इज़ सो अमेजिंग बट स्टिल जो है उसका ख़राब हो चुका है बिल्कुल ही क्वेश्चंस एंड एवरीथिंग। सो इस वीडियो में हम इसे अनबॉक्स करेंगे। आई डोंट नो, सो टू गिव यू पर्सपेक्टिव, आज मेरा वीडियो बनाने का कोई भी मूड नहीं था बिकॉज आई हैव बीन ट्रैवलिंग सो लॉन्ग फॉर टुडे और या टेक न्यूज़ शूट करनी थी बट इंस्टेड ऑफ दैट आई एम शूटिंग दिस। Come on, I'm so okay, finally एक glimpse छोटा सा। Oh come on, I'm so impatient as of now। Finally। सो अबाउट दिस कीबोर्ड, ये है रेजर का हंट्समैन एलीट मिनी एंड ये जो है टैक्टाइल कीबोर्ड है उनका एंड दिस इज़ द 60% कीबोर्ड। सो गाइस ये रेजर का हंट्समैन मिनी मर्क्यूरी एडिशन है, यानी ये वाइट कलर का है। मैंने ब्लैक कलर इसलिए लिया बिकॉज ब्लैक कलर का हर एक कीबोर्ड ऑलमोस्ट ब्लैक कलर का ही होता है और ये फुल बैकलिट RGB के साथ आता है, डबल शॉट PVT कैप्स के साथ आता है और डिटैचेबल टाइप C केबल है। सो ये रेजर के ऑप्टो मैकेनिकल स्विचेस के साथ आता है और इसके जो हैं अलग से आपको की कैप्स भी मिल सकते हैं। की कैप्स जो है वो रिप्लेसेबल है एंड आई पेड 10,000 रुपीज़ फॉर दिस। सो लेट्स ओपन दिस थिंग अप। ओके, वो सो ये रेजर का बुकलेट एंड आई होप इसमें स्टिकर्स भी होंगे एंड येस देयर आर स्टिकर्स, क्योंकि मेरे को पिछली बार भी मिले थे एंड आई हैव नॉट यूज्ड देम इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। यस, अभी तक मैंने ये स्टिकर्स भी यूज़ नहीं किए बिकॉज मेरे को कोई चीज़ इतनी वर्दी लगी नहीं दैट आई शुड यूज़ द स्टिकर्स बट डेफिनेटली इट इज़ कमिंग गाइज। ओके, सो लेट्स कीप दिस टू द साइड बिकॉज अभी का जो मेन हमारे पास हाईलाइट है वो है ये कीबोर्ड। ये है इसकी ब्रेडेड केबल, मैन इट इज़ हैवी। आपको केबल की क्वालिटी से पता लग जाएगा कि हाउ गुड इट इज़। गाइज दिस इज़ टाइनी। टू गिव यू अ कंपैरिजन, ये रहा मेरा Z Flip 3 फोल्डेड। So let's keep this to the side and let's see the cable. Okay, the cable is white, it's braided and it's long which screams quality। और रेजर की सबसे खासियत मेरे को ये लगती है कि वो अटेंशन टू डिटेल कभी नहीं छोड़ते हैं। जो इनके ग्रीन इनलेज हैं रेजर का कलर, सो या दैट इज़ ऑल्सो अमेजिंग। और जो है केबल जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, आई कैन से दैट। एंड वन मोर थिंग गाइज, इसमें जो केबल है इसमें आपको एक इंडेंट्स मिलेंगे ताकि जैसे ये आप अभी आपको दिखाता हूँ मैं कि जैसे ये इसमें जाएगी स्लॉट में तो ताकि ये बिगर लॉकेट जो स्लॉट है उसे ख़राब ना करे। लेट्स मूव ऑन टू द कीबोर्ड।
जिस प्राइस में मैंने इसे बाई किया इट शुड बी ब्लूटूथ एनेबल्ड, बट दिस इज़ रेजर और वी ऑलरेडी नो दैट रेजर जो है आपको सारी चीज़ें नहीं प्रोवाइड करता है फॉर द प्राइस. सो शैल वी स्टार्ट? ओह, let's just listen the voice. This is amazing. The sound quality of those switches blew my mind. Seriously, it is so amazing. यहाँ पर आपको एल्यूमिनियम बैक प्लेट मिलती है और बिल्कुल भी फ्लेक्स नहीं है क्योंकि ये काफ़ी रिजिडली बना है. यहाँ पर नीचे जो है इट इज़ आई गेस दिस इज़ प्लास्टिक और आपको यहाँ रबर फीट्स मिलते हैं. यहाँ पर आपको 6 डिग्री और 9 डिग्री का टिल्ट जो है वो मिलता है, दो अलग सेपरेट वेज में. और ये मैं आपको बताया था कि इसमें जो है साइड में ग्रूव्स हैं ताकि जैसे ही आप इसको केबल को इंसर्ट करते हैं तो ये किसी भी एंगल में जो है आपके पोर्ट को ख़राब नहीं करेगी. दैट इज़ रियली गुड थिंग कि रेजर ने एक छोटे से थॉट से जो है इसे बचाने की कोशिश की है. एंड लेट्स पुल आउट द कीज. सो ये जो है डबल शॉट पीबीटी कैप्स हैं, मतलब ये जो इसके ऊपर के जो लिखे हुए लेटर्स हैं ये कभी भी मिटने नहीं वाले हैं. एंड दिस इज़ द स्विच. यहाँ पर आपको ऑप्टो मैकेनिकल स्विच मिलता है. दिस इज़ रेजर ब्रांडेड अगेन क्योंकि रेजर के ही स्विचेस हैं. एंड गाइज द फील, द टैक्टाइल फील ऑफ दिस कीबोर्ड इज़ अमेजिंग. आई कैनॉट से कि 10,000 रुपये का प्राइस टैग जो है वो जस्टिफाई करता है. But let's turn it on and see the RGB glory. It's almost like 18 levels हैं इसमें brightness के. So brightness काफ़ी अच्छी तरह आप जो है इसमें adjust कर सकते हो और it is currently installing the Razer Synapse. One thing that is bugging me is यहाँ पर Y और U के बीच में एक screw है जो दिख रहा है, F और G के बीच में एक दिख रहा है और L और यहाँ पर सेमीकोलन के बीच में जो है यहाँ पर screw दिख रहा है. एंड at 8 और 9 भी. आई डोंट नो, रेजर जो है इसे छुपा सकता था बट दे डिड नॉट लाइक थॉट कि ये जो है नेसेसरी है बिकॉज ये जो है उसके एस्थेटिक को, बिल्कुल वाइट प्लेन एस्थेटिक को जो है वो ख़राब कर रहा है. अगर आप कीज़ को एकदम से प्रेस करते हो तो एक आपको सडन आवाज़ भी आती है विच वो स्प्रिंगी सी आवाज़. सो दैट इज़ ऑल्सो ग्रेट. यहाँ पर आपको ये 60% कीबोर्ड है. सो ये मिनिमम जिसे बोलते हैं आपको मिनिमम कीज़ के साथ आता है. इवन द एरो कीज़ इज़ लाइक IJKL. ये जो है आपकी एरो कीज़ की तरह यूज़ होंगी. सो ये आपको जो है एक जिसे बोलते हैं कैवियाट कह सकते हो या आप कह सकते हो कि एस्थेटिक के साथ आपको जो है फंक्शनैलिटी थोड़ी सी कम मिल रही है. बट डेफिनेटली ये जो है काफ़ी पोर्टेबल होने वाला है इन दैट एस्पेक्ट. Let's see Razer Synapse, it's still installing. So yeah, ये इनके पर्पल स्विचेस के साथ आता है. So yeah, this is the more tactile one and I am loving it. मुझे नहीं पता कि I can justify कि मैंने 10,000 रुपीज़ इसके लिए पे किए हैं, but definitely guys, this is an experience. This is not a product that you are buying, but this is an experience that you are buying from Razer. और Razer के प्रोडक्ट्स हैं वो हमेशा से not in India but हर जगह ये Razer के प्रोडक्ट्स जो हैं वो थोड़े से महंगे होते हैं. As in you can say कि ये जो है Apple है अपने वर्ल्ड का, and definitely you have to pay the premium for this small devil. So guys, ये थी मेरी वीडियो about my Razer Huntsman mini keyboard, 60% keyboard. And let me know in the comments below आपको कैसा लगा कीबोर्ड और क्या can you justify the 10,000 rupees that I have paid for this. And please also let me know how you like this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी please make sure to like this video. Also consider subscribing to my channel. This has been Reese from Geek guys and hope to see you in my next video. Thank you guys. जो कीबोर्ड अभी I threw it, it will be completely fine. I know it is working. वो मैंने 250 रुपये का खरीदा था, 250 रुपीज़. आई डोंट 2,500 रुपये का इसका जो है की का सेट आता है. सो दैट इज़ 10 times एक्सपेंसिव दैट कीबोर्ड. मतलब 10 कीबोर्ड मैं ले सकता हूँ जिसमें सिर्फ इसकी कीज़ ही कीज़ आएंगी. बट गाइज दिस इज़ अ एक्सपीरियंस दैट यू आर बाइंग. आप कीबोर्ड नहीं बाय करो, यू आर बाइंग एन एक्सपीरियंस. और मैकेनिकल कीबोर्ड अगर आपको पता है दे आर एक्सपेंसिव. अगर आप कोई भी कंपनी का लेना चाहते हो, लॉजिटेक का कीबोर्ड आता है, वायरलेस कीबोर्ड आता है उनका कीबोर्ड इससे थोड़ा सा सस्ता है एंड दैट इज़ अ फुल लेआउट कीबोर्ड. पीसी इंडस्ट्री का यही हमेशा से रूल है कि जितनी चीज़ जो है वो छोटी होगी उतनी वो महंगी होगी. मिनी ITX मदरबोर्ड जो है वो अप टू 30,000 रुपीज़ के लिए बहुत आराम से सेल करते हैं जो हाई एंड होते हैं.
एंड डेफिनेटली वी आर पेइंग द प्राइस ऑफ रेजर ब्रांड एज वेल, क्योंकि ये जो इवन तक हेडफोन्स मैंने बाई किए थे 2019 में, ये 13,000 रुपीज़ के थे गाइस. सो डेफिनेटली यू आर पेइंग द रेजर प्रीमियम. आई डोंट नो हाउ इट इज़ गोइंग टू बी. ये जो है काफ़ी बड़ा गैम्बल था मेरे लिए, बट लेट्स सी हाउ इट प्लेज आउट. और मैं आपको पोस्टेड रखूँगा इसके बारे में इफ़ देयर इज़ एनी अपडेट.